दोस्तों आज मैं आपको खांसी के लिए एक छोटा सा नुस्खा बताने जा रहा हूँ। भैया वैसे तो मैंने अपने चैनल देसी इलाज बंसल में खांसी के बहुत सारे नुस्खे बता रखे हैं, फिर भी मैं आपको एक छोटा सा नुस्खा बताने जा रहा हूँ। जिन भाइयों को लगातार खांसी आ रही है और ऐसी स्थिति में गोली नहीं ले पाते हैं, गोली उनको मिल ही नहीं पा रही है, रात्रि के वक्त ज़बरदस्त खांसी चल रही है, तो भैया जो मार्केट में मोटा नमक मिलता है डली वाला नमक, भैया ये देख लीजिए। इस नमक को आपको मुँह में रख करके और धीरे धीरे चूसना चालू कर दीजिएगा, आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। आपको खांसी जो आती है ना बार बार, वो खांसी चलना ही बंद हो जाएगी। तो भैया जो मैंने आपको नुस्खा बताया इसको करके देख लीजिएगा। भैया आप कहोगे कि भाई जी कमाल कर दिया आपने, एक छोटी सी बात बताई और हम ठीक हो गए। तो भैया सुबह तक आपकी खांसी भी खड़क जाएगी और आप स्वस्थ भी हो जाएंगे। तो भैया मैंने आपको नुस्खा बता दिया है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।